हाय इन्वेस्टर्स एंड ट्रेडर्स, वेलकम बैक टू द चैनल। इस वीडियो में हम बात करेंगे कि अगस्त सीरीज के लिए आप कौन से स्टॉक्स अपने रडार पे रख सकते हैं एफएनओ के। पर उससे पहले मैं आप लोगों के साथ बात करूंगी कि मैंने एक वीडियो बनाया था जिसमें आई वाज प्रीटी अपसेट विद द वे यू पीपल आर ट्रेडिंग विद ऑन द यू नो द स्टॉक्स दैट आई सिलेक्ट, एंड आई एम रियली व्हेन आई हर्ड अबाउट द वीडियो यू नो आई फेल्ट लिटिल सैड बिकॉज मैं बहुत ज्यादा गुस्से में थी। वो गुस्सा केवल इसीलिए था, नॉट फ्रॉम अ पोजीशन ऑफ अथॉरिटी, बट बिकॉज आई रियली फेल्ट बैड कि आप लोगों का पैसा, ज्यादा पैसा मार्केट में लूज होता है, और इसलिए मैंने आप लोगों को इतना कुछ बोला। अगर मेरे को इस बारे में कोई कंसर्न नहीं होता, आई वुड हैव इग्नोर्ड इट, राइट? बट आई एम रियली कंसर्न, एंड दैट इज वाई आई स्पेंड गुड अबाउट 5-6 minutes on you know explaining it again and again that it's important for us to really take care of our capital and the money management, and I am very bad at it. I'm very bad at it. So mujhe pata hai mere flaws aur kahan main hamesha mujhe loss hota hai, wo isi jagah hota hai jahan main positional sizing gadbad kar deti hu. To isi concern se maine itna zyada us din bola tha, but I am really sorry agar aap logo ko kisi ko bhi bura laga, but the intent wasn't that. Intent was to really help you understand that positional sizing is important, your money management, your trade management, your conviction in your trade is very very important. To baat karte hain series mein ki kaun kaun se stocks mere radar pe hai. Before that I just want to show you, maine aap logo ko bola tha ki mujhe Adani stocks mein ek bahut पॉजिटिव स्टांस बिल्डअप होता हुआ दिखाई दे रहा है। आप देखिए, आज अदानी पावर ने ब्रेकआउट दिया है, ACC ने ब्रेकआउट दिया है, अदानी पोर्ट्स ने ब्रेकआउट दिया है, NDTV अभी जहां मैंने दिया था उस दिन उसके ऊपर डेफिनेटली गया था, बट इट हैज़न्ट गिवन अ गुड ब्रेकआउट। अंबुजा सीमेंट ने ब्रेकआउट दिया है, AWL इज रेंज बाउंड स्टिल बट कॉस्ट प्राइस के ऊपर है, अदानी इज स्टिल बिल्डिंग अप, ATGL is still building up, Adani Transmission is still building up, and Adani Green has given a breakout. So most of Adani stocks have really given a good breakout, and let's see now the August series. So pehla jo stock mere radar pe hai wo hai Maruti. Maruti ka reason simple sa yahi hai ki earnings have been good and there has been a consolidation. Agar aap dhyan se dekhenge, there has been a good consolidation going on for quite some time ye jagah pe. To hame entry kahan pe banti hai hamari, 9850 ke upar for a target of 10050. 100 points ka move, 200 points ka move kuch bhi nahi hai Maruti mein, right? But agar ye 10050 ko cross kar leti hai Maruti, then targets of 11000 12000 will open up because there has been a beautiful consolidation. तो स्टॉप लॉस आपका क्या रहेगा? स्टॉप लॉस आपका रहेगा 9550 का। पहला टारगेट आपका 10055 का रहेगा। और बहुत सारे लोग बोलेंगे 300 पॉइंट्स का स्टॉप लॉस दे रहे हैं और आप टारगेट 200 पॉइंट्स का दे रहे हैं। नो, द मोमेंट योर ट्रेड ट्रिगर्स यू हैव टू शिफ्ट योर स्टॉप लॉस इन दिस जोन, राइट? वेर एवर लाइक यू हैव टू शिफ्ट योर स्टॉप लॉस at about 9700 9800 aur uske baad aapko trail karna hai. To pehla stock hai Maruti, dusra stock hai Bandhan Bank. Bandhan Bank mein reason yahi hai ki the stock has bottomed out and aaj Bandhan Bank mein ek bahut badhiya breakout aaya hai after forming a bottom. Aur agar hum dhyan se dekhe to ek chote time frame pe head and shoulder pattern bhi ban raha tha, to Bandhan Bank looks very very promising above 226 और हमारा स्टॉप लॉस कुछ रहेगा 217, 10 पॉइंट्स का स्टॉप लॉस रहेगा। टारगेट इसमें हमको 250 तक के टारगेट आते हुए दिखाई दे सकते हैं इन द मंथ ऑफ अगस्त। फिर नेक्स्ट स्टॉक है डीएलएफ। डीएलएफ इसलिए अच्छा लग रहा है कि एक तो इंफ्रा जो रियलिटी सेक्टर है, इंफ्रास्ट्रक्चर है, सेक्टर है, उसमें ब्रेकआउट आ रहा है। उसके बाद अगर आप नोटिस करेंगे तो आज डीएलएफ ने जो क्लोजिंग दी है past barriers ke upar closing bhi hai, so that's a very promising point. I'll just check whether it is lifetime high or not. No, it is not the lifetime high, but it is
standing on a very, very crucial zone, which is its past barrier as well. If I check it in the weekly time frame, it's standing on a very, very crucial zone, staying above, and it has closed around that point only. So above 520, you will have a good opportunity to enter, but the day has to close. It's on the closing basis. It has to close above 520. Then aapko 600 tak ke target bhi aate hue dikhai de sakte hain. Uske baad jo next stock hai mere radar pe wo hai Titan. Titan mein ek aap thoda sa notice karenge to ek pattern ban raha hai. Matlab bahut koi strong pattern aisa nahi dikh raha hai mujhe. But ek triangular wedge ban rahi hai which can be a good opportunity for us to take an entry. Somewhat like this, a triangular wedge is forming. A good entry can be expected above 3050. इस जगह के ऊपर अगर टाइटन क्लोजिंग देता है तो आपको 3050 के ऊपर एक अच्छी अपॉर्चुनिटी मिलती है फॉर एटलीस्ट 150 पॉइंट्स. स्टॉप लॉस आपका कुछ रहेगा 50 पॉइंट्स का और टारगेट 150 पॉइंट्स. और अगर 3215 या 3210 क्रॉस होता है तो आपको 3300, 3400, 3500 तक के टारगेट देखने को मिल सकते हैं, राइट. बट कंडीशंस मैंने आपको एक्सप्लेन की है. अगर आप प्रॉफिट में आ जाते हैं तो आपको अपना स्टॉप लॉस ट्रेल करना है, राइट. सो पहला स्टॉक था मारुति, दूसरा था बंधन बैंक बॉटम आउट, तीसरा था डीएलएफ एट अ वेरी वेरी क्रूशियल प्लेस, चौथा स्टॉक है टाइटन, पांचवा स्टॉक है एस्ट्रल. एस्ट्रल ने आज एक बहुत शानदार ब्रेकआउट दिया है और अगर हम इसमें अब बहुत सॉलिड ब्रेकआउट की बात करें तो 2025 के ऊपर जरूर एक अच्छा ब्रेकआउट आएगा. उससे पहले आज ही मैंने इसमें बाय दिया था 1950 के ऊपर. 1950 से इसने हाई लगाया है 1988 का, ऑलमोस्ट लाइक 38 पॉइंट्स दिए हैं आपको. 2% का मूव आज के दिन ही एस्ट्रल में मिला था. अगर आप किसी को फ्रेश बाइंग करनी है फॉर द मंथ ऑफ अगस्त, देन योर बाइंग विल कम अबव 2025. स्टॉप लॉस आपका कुछ रहेगा 100 पॉइंट्स का और टारगेट इसमें भी 100-300 पॉइंट्स के देखने को मिल सकते हैं. नेक्स्ट स्टॉक मेरा इस सीरीज में रहेगा आइशर मोटर, बिकॉज इट हैज बीन कंसोलिडेटिंग फॉर क्वाइट सम टाइम और आप इम्पोर्टेंटली देख सकते हैं कि प्राइस धीरे धीरे ऊपर की तरफ शिफ्ट हो रहा है. एक इम्पॉर्टेंट चीज जो आप लोग नोटिस कर सकते हैं कि प्राइस धीरे धीरे ऊपर की तरफ शिफ्ट हो रहा है और ये शिफ्टिंग अगर जब क्रॉस होगी तो आपको यहाँ तक के टारगेट 3520 के टारगेट आपको देखने को मिल सकते हैं. कहाँ पे हमारी बाइंग आएगी? बाइंग आएगी 3375 के ऊपर. स्टॉप लॉस कुछ रहेगा 3300 का, टारगेट हमारा रहेगा 3500 का और उस अगर 3500 पे क्रॉस हो जाता है तो हमको 3600 3700 के टारगेट भी देखने को मिल सकते हैं. और जो लास्ट स्टॉक है मेरा अगस्त सीरीज का वो है इंडिया सीमेंट. इंडिया सीमेंट को अगर आप नोटिस करेंगे तो इसने एक बहुत बढ़िया एक सर्कुलर पैटर्न बनाया, एक बहुत बढ़िया सर्कल बनाया, राउंड बॉटम लगाया. So this is a very promising setup that we can see out here. 223 के ऊपर हमको एक buying की opportunity आती हुई दिख रही है for a target of 235. और अगर 235 cross हो जाता है तो फिर आपको 240, 245 के target भी आते हुए मिलेंगे. Stop loss रहेगा 215 का. तो quickly Maruti, Bandhan Bank, DLF, Titan, Astral, Aisham Motor and India Cement. ये 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ये सात स्टॉक्स आप अपने रडार पे रखिए एंड हो सकता है अगस्त सीरीज में आपको इनमें बेहतरीन प्रॉफिट होता हुआ दिखाई दे. एंड कीप शेयरिंग, कीप लर्निंग अबाउट स्टॉक मार्केट अलोंग विद स्टॉक प्रो. ऑल द बेस्ट, टेक केयर एंड सी यू इन द लाइव मार्केट एवरी डे फ्रॉम 10 to 11 वेयर वी डू लाइव ट्रेडिंग विद ऑल ऑफ यू. आज का ट्रेड हमारा लाइव मार्केट में था एस्ट्रल एंड HEG, दोनों ने ही बहुत बढ़िया ब्रेकआउट दिया था. इवन थर्मैक्स वॉज अ लाइव ट्रेड. With this, I'll be signing off. Take care. All the best. See you in the next video.